It was a very energetic performance, everybody. Everyone, now please welcome our next band, which is Karthik Shukla et al. Please amp up. A huge round of applause, please. बरसात भी आकर चली गई, बादल भी गरज कर बरस गए. बरसात भी आकर चली गई, बादल भी गरज कर बरस गए. पर उसकी एक झलक को हम ऐ हुस्न के मालिक तरस गए. अब प्यास बुझेगी आंखों की, दिल रात ये दुखड़ा रहना. ये सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहना. मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहना है. ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए. नील नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए. ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए. For the last performance of the evening, my co-host is going to introduce the band. Everyone, please give a huge round of applause for the most awaited performance, the band Last Minute, which is Siddhant Agarwal et al. Can I hear some noise?
singer Bhavya Verma. Can I have a huge round of applause? On drums we have Shashank, can we have a roll? And on acoustic guitar we have Sachin Mahadevan. On piano I have Punyagam Singh Batra. And our one and only Priyam, lead guitarist. So, is everybody ready? Will everybody sing with us? Come on, let's go. दिल ने जाना नहीं।
huge round of applause for this power-packed performance. I hope you all enjoyed this. And as it was the last performance of this evening, I hope it was one of the best of them. Now, while we all await the results, let's enjoy this very energetic Bhangra performance by the stage breakers of the 18 batch. Me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashes to the party. Do you know me? Turn the 02 into the 03. Oh, God's plan. What a splendid performance it was, isn't it, audience? I can't hear it. Yes. It's taking a little bit of time to get the results. Meanwhile, please appreciate Aditya Kesari with his guitar performance. तेरे बिन अब रह नहीं
नहीं सकते तेरे बिना, क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते तेरे बिना, क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे खुद से भी हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी मेरा, दर्द भी मेरी आशिकी। Honorable VC sir, First Lady of KGMU, DSW sir, Provost, and our honorable judges, and I request everybody to please come on the stage to announce the winners and to say a few words. So, big round of applause for all our students. They are performing since yesterday and doing extremely well. For this group dancing, it was spectacular, thundering high voltage group singing. But let me make some points. Group singing has some inbuilt challenges, because if you don't synchronize with each other, there can be some sort of noise, extra noise, just look at that, a common mode rejection. So, and then a synchronization is very, very essential for group singing. So every team has done best efforts, and all team, basically for me, every team has won this group singing competition. Comments from? Actually, I have been watching their preparation for last so many weeks. All the events, dancing, skit, music, singing, they have done a very hard work and tremendous, fabulous job. A big round of applause for all the students of KGMU. So winners now, and losers. We call upon the winners. So for the third position we have the Incarnation Band, Aditya and Group. A big round of applause, everyone. Incarnation, third position. Please come. Yeah, please come on the stage. I would like all the participants. All the participants, please come on the stage. Congratulations. Well done. Well done. Well done. Well done. Very well done. Bus. Congratulations. Well done, and keep it up. Keep the group working. Thank you. Second prize.
This is for third prize winners. All have done a very good job. और मैं यही कहूंगी कि keep the group work spirit always. Big round of applause. Group activities always teaches something to us. It's like that only कि कोई band पे है, कोई guitar पे, and everybody is performing very nice. Congratulations to all of you and all the best. Second prize. The second prize goes to RML band Ninad. RML, where is RML band? Ninad. Sir, आप दीजिए. Congratulations, RML group. Very nice troop and a very sweet voice. All of them were very well prepared. Congratulations. First. Okay, so for the first prize, any guesses? It's an open secret. I think you all know. Yeah, the last minute, Siddhant and group. A big round of applause. Congratulations and very well done. It's fine. All the best. Very nice. My favorite. Congrats. Very nice. Very well performed. And I would like to request everybody, all the participants, to be on the stage. Okay. We would like to present mementos to our honorable judges. दबे पांव चली आती है ये ऐसे इन यादों का कोई चोर रास्ता पता हो जैसे. गुड आफ्टरनून ऑल द रेस्पेक्टेड डिग्निटरीज फैकल्टी मेंबर्स एंड एवरीवन प्रेजेंट हियर. आई एम प्रतीक. आई राशि. फर्स्ट ऑफ ऑल वी वुड लाइक टू एक्सप्रेस आवर ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स वाइस चांसलर सर, प्रो वाइस चांसलर सर, डीन स्टूडेंट वेलफेयर सर एंड चीफ प्रॉक्टर सर फॉर मेकिंग दिस इवेंट पॉसिबल. We also would like to express our thanks to Dr. R.K. Dikshit sir and Dr. Sudhir sir for helping out in organizing this event. We welcome you all to the event of Dastane Georgians, where we will be fortunate enough to listen to experiences and events of KGMU from our eminent alumni. There will be lots of funny and emotional stories and revival of memories. So without wasting much time, let me introduce you all to the guest of the event. Who actually are such big names that they don't need any introduction, but following the social convention, we would like to welcome Padma Shri Dr. Mansoor Hassan sir. Sir is renowned cardiologist and retired HOD cardiology KGMU. Put your hands together to welcome sir.
Dr. Manju Shukla ma'am, she is retired HOD, Ops and Gynae, Queen's Mary Hospital, KGMU. Put your hands together and welcome ma'am. Dr. Ramakant sir, he is retired HOD, surgery, KGMU, and he is also who named this event Rhapsody and re-initiated this event. Put your hands together for Ramakant sir. Dr. A.K. Srivastava sir, retired professor anatomy and he is very popular among his students. Welcome A.K. Srivastava sir with huge round of applause. Dr. K.K. Vadwani ma'am, she is retired dean faculty of dental sciences KGMU. Welcome ma'am with your huge round of applause. Welcome ma'am. Dr. P.K. Sharma sir, he is retired HOD, anatomy. Welcome sir, welcome. So, we would like to start our journey to the golden past and memories with Dr. Mansoor Hasan sir. Dr. Mansoor Hasan sir, I want to tell the audience that sir has a leading contribution in establishment of our Lari cardiology. So, sir, how the idea came in your mind and how was the path from idea to the establishment of this eminent center? देखिए मैं आपको बहुत मोहब्बत से बताऊंगा बहुत थोड़ी सी चीज़ें. जब मैं इंग्लैंड से वापस आया 1965 में तो मेरे गुरु डॉक्टर एन एन गुप्ता डॉक्टर आर वी सिंह और दो तीन और लोग उन्होंने फिर मैं वापस जाने की सोचने लगा. मुझे जॉब अमेरिका में मिल गई थी क्योंकि आई वॉज already a registrar in cardiology at the London Chest Hospital in the Brompton Hospital. अब देखिए ये चीज़ मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूँ बच्चों को ख़ास तौर से. देखो बेटे हमारे मुल्क में एक बहुत बड़ी ट्रेडिशन अपने गुरु की है. लोग इसको बहुत गलत तरीके से समझने लगते हैं. कैन यू इमेजिन मुझे अपने पास बिठा के डॉक्टर आर वी सिंह ने कहा बेटे तुम कार्डियोलॉजी यहाँ शुरू करो. देखो तुम्हारा फ़र्ज़ है कि तुम यहाँ के लोग लखनऊ में कोई कार्डियोलॉजी नहीं है. दिस इज़ द स्पिरिट. एंड कैन यू इमेजिन आई लेफ्ट माई जॉब एट जॉन हॉपकिंस. कोई किसी ने मुझ पर जोर जबर नहीं की. मेरे पेरेंट्स ने कहा कि तुम्हारे गुरु हैं तुम उनकी बात को सुनो. पैसे नहीं थे. भीख मांग के लारी साहब ने डोनेशन दिया. हलवासिया सुधीर और शंकर ने उनके वालिद ने डोनेशन दिया. कोई बेचारा गरीब आदमी आया उसने देखा कुछ नहीं है तो पंखा डोनेट करके चला गया. एक शख्स आया जो जब लारी शुरू हुआ है उसकी जो पेंशन जो उसके बाद वो मिलती है जो भी वो ग्रांट होती है रिटायरमेंट पे 24,000 रुपये. वो एक हफ्ता रहा वो 24,000 रुपये दे के चला गया. तो मैं ये जानता हूँ कि देखिए मोहब्बत की दुनिया भी एक दुनिया है. मोहब्बत की कुर्बानी की ईसार की और अपने फ़र्ज को निभाने की और परमात्मा अल्लाह पे भरोसा रखने की भी एक नियत है. हम यहाँ आए हैं वी आर फेलो ट्रेवलर्स एंड वी हैव टू रिटर्न टू द डिवाइन मिस्ट्री. क्या उमदा सेंटेंस यूज़ किया है किसी ने. We come from a divine mystery.
वी डू आर कर्मा एंड वी रिटर्न टू द डिवाइन मिस्ट्री. हम एक नामालूम जगह से आते हैं, अल्लाह परमात्मा के पास से अपना फ़र्ज़ अदा करते हैं और चले जाते हैं. ये देखिए, ये मेरे गुरुओं का तोहफ़ा है, ये मेरे माँ बाप का तोहफ़ा है, ये इस प्यारे मुल्क का तोहफ़ा है, ये मेरे स्पिरिचुअल इनहेरिटेंस का तोहफ़ा है. और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि 10 साल की उम्र में मुझसे ये कहा गया, मेरी वालदैन ने, मेरी वालदा ने, आप, मैं ज़्यादा कहना नहीं चाहता, कि बेटे अब तुम संस्कृत सीखो, कुरान शरीफ पढ़ चुके, अब तुम गीता सीखो. कैन यू इमेजिन एट द एज ऑफ 10 ईयर्स, पंडित सुंदरलाल जो गांधी जी के, उन्होंने मुझे गोद पे बिठा के संस्कृत और गीता सिखाई. अब मैं आपसे क्या कहूँ, आप, मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, हज कर चुका हूँ और रोज़ गीता पढ़ता हूँ. समझ मुझको वेदों में तू वेद साम, ऐ होशमंद, छंदों में गायत्री का हूँ मैं छंद, महीनों में मुझको अखन कर शुमार, बहारों की फूलों में हूँ मैं बहार. नजर आए तुझको कुव्वत कहीं या जलाल, शिको तजम्मल के हुस्नो जमाल, समझ ले के इसमें है जलवा फिगन, मेरे ला इंतहा नूर की एक किरण. न तफसील में जाकर तू उलझन बढ़ा, तुझे है अर्जुन इन बातों से काम क्या, मेरा एक छोटा सा शोला हुआ है आया, मुनव्वर है जिससे सारा जहां. अर्जुन, ये दुनिया कुछ नहीं है, ये मेरे नूर का एक छोटा सा रद्द अमल है, ये मेरे नूर का एक छोटा सा. 100% मुस्लिम, 100% योगी. फिर क्या कहता है, ये सूरज की ताबिश मेरा नूर है, जहां जिसके जलवों से मामूर है. अरे ये सूरज की ताबिश मैं हूं, दिस इज गीता. ये सूरज की ताबिश मेरा नूर है, जहां जिसके जलवों से मामूर है. रहे चांद रक्षा मेरे नूर से, ये आतिश तरक्षा मेरे नूर से, ये आग की गर्मी मैं हूं. आप सोचिए, ये सूरज की ताबिश मेरा नूर है, जहां जिसके जलवों से मामूर है. रहे चांद रक्षा मेरे नूर से, ये आतिश दरक्षा मेरे नूर से. सुन अर्जुन, नहीं कोई मेरे सिवा, न है मुझसे बढ़कर कोई दूसरा. पिरोया है सब कुछ मेरे तार में, हीरे हों जैसे किसी हार में. आप मुझे बताइए कि मैं हिंदू हूं कि मैं मुसलमान हूं. मैं आपको बताता हूँ कि लफ्ज़ हिंदू के माने, जो हिंदुस्तान में हिंदू कुछ पहाड़ी के नीचे आ गया उनको हिंदू कह दिया. खुदा के लिए इन झगड़ों में न पड़िए, इस मुल्क को बचाइए, देख लीजिए चारों तरफ क्या हो रहा है. खुदा के लिए समझ लीजिए कि कितनी ज़बरदस्त चीज़ के ऊपर आप बैठे हुए हैं, मुकद्दस गीता के ऊपर आप बैठे हुए हैं, जिसका हर एक एक शब्द एक अल्लाह की आवाज़ है, ये उसका पुकार है. उसको सुनिए, उसको पढ़िए. अफसोस ये है कि जब मैंने यहाँ कॉलेज में लड़कों से पूछा, भैया तुम में से कितने गीता पढ़ते हो, साहब वो के हमारी किताब रखी हुई है. अरे भाई, उसको पढ़ो तो उसको पढ़ो तो उसकी ब्यूटी को देखो. परे गैब से भी परे है एक ज़ाते गैब, वो हस्ती फना का नहीं जिसमें ऐब. किसी की न कुछ बात बाकी रहे, फ़कत एक वही ज़ात बाकी रहे. उसी को बका है उसी को सबात, जहाँ पे छाई हुई है किसी की ज़ात. भला किसकी ताकत किसी की मजाल, फना कर सके हस्तिये लाजवाल. सुन अर्जुन, मैं हूँ आत्मा बिल यकीन, जो है जानदारों के दिल में मकीन. मैं हूँ मिसले जाँ अहले जाँ के अंदर छुपा, मैं अव्वल मैं आखिर मैं दरमियाँ. मैं बिगनिंग हूँ, मैं एंड हूँ, मैं बीच में हूँ. समझ मुझको वेदों में तू वेद साम, ऐ होशमंद, मैं अशियाए पुर नूर में आफ्ताब. मरीची मुर्रबतों के अंदर हूँ मैं, मनाजिल की तारों में चंद्र हूँ मैं. आपकी आँखों में आंसू आ जाएंगे. मैं सामू में हूँ बहस साम, ऐ होशमंद, तो छंदों में गायत्री कहूँ मैं छंद. महीनों में मुझको अखन कर शुमार, बहारों की फूलों में हूँ मैं बहार. नजर आए तुझको कुव्वत कहीं या जलाल, शिकोह तजम्मुल के हुस्नो जमाल. समझ ले के इसमें है जलवा फिगन, मेरे ला इंतहा नूर की एक किरण.
ऐ इंसान जहाँ तुझे हुस्न दिखे, जहाँ तुझे ब्यूटी दिखे, जहाँ तुझे करज दिखे, मैं वहाँ मौजूद हूँ। अल्लाह ताला ने हमारे इस प्यारे मुल्क को क्या क्या नहीं दिया और हम उन्हें अफसोस कि हमने उसको पहचाना ही नहीं। दरख्तों में हमें हूँ पीपल का दरख्त, मैं ऋषियों में हूँ नारद एक नेक वक्त, हूँ गंधर्व लोगों में चतुररथ में, कपिल हूँ मुनि इनमें जो सिद्ध हैं। मैं वक्त हूँ जिसको फना ही नहीं, मैं वक्त हूँ जिसको फना ही नहीं, मैं हूँ रोज़ जिसका रुख हर कहीं, कज़ा हूँ जो करती है सबको फना, नई जिंदगी की भी हूँ मैं इब्तिदा। ये सूरज की ताबिश मेरा नूर है, जहाँ जिसके जलवों से मामूर है। रहे चांद रक्षा मेरे नूर से, ये आतिश दरख्शां मेरे नूर से। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं पंज वक्ता नमाजी हूँ, मैं हज कर चुका हूँ, मैं रोज़ गीता पढ़ता हूँ। मेरी वालदा ने 10 साल की उम्र में मुझसे कहा कि बेटे अब तुम गीता सीखो। पंडित सुंदरलाल के गोद में बैठ के मैंने नमामि शमी श्याम निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्मदेव स्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकाश वाकाज वजेहम गुणागार संसार पारम नतोहम मनोहोत कोठी प्रभासी शरीरम। नमी द्वेषे रागो नमी लोभ मोहो, मदो न पिता न व माता न जन्म, न धर्मो न शास्त्रो न कामो न मोक्ष, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। अब जो आप सुनेंगे आप हैरान रह जाएंगे। अहं निर्विकल्पो निराकार रूपो, हिंदू धर्म वन ऑफ द अर्लीएस्ट विच टॉक्स ऑफ वननेस ऑफ गॉड एंड बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन। अहं निर्विकल्पो निराकार रूपो, विभुम व्याप सर्वत्र सर्वेन्द्रियानम, सदा मी सवत्वम न मुक्तिर न बंध, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। How do we say that the nirakar form is given by Islam or Christianity? The nirakar form has been given. Kya likhta hai Ved mein? Ay athar Ved mein. Ay insano, maine sabse pehle Veda, sabse pehle Parmatma ko, Hazrat Adam ko diya, Adham ko diya. The first Manu, athar Ved mein likh li de. The first Manu is Adham. कुरान क्या कहता है? द फर्स्ट मैन इज आदम। हम लोग लड़ लड़ के ख़त्म हुए जा रहे हैं, हम लोग लड़ लड़ के ख़त्म हुए जा रहे हैं। खुदा के लिए आप प्यारे बच्चों आज के बाद से अपने को इस हिंदुस्तान का, हिंदुस्तान को और यहाँ के बुज़ुर्गों को एक तोहफा समझो अल्लाह का। तुम खूब गाने गाओ, खूब अंग्रेज़ों से सीखो, तुम सब से सीखो, मगर अपनी रूह को अपनी आत्मा को इस प्यारे मुल्क से मत हटाओ। प्लीज़ वी आर द लीडर्स, वी आर द स्पिरिट ऑफ द वर्ल्ड, प्लीज़ डोंट अंडर एस्टिमेट योर सेल्फ। द निराकार फॉर्म ऑफ गॉड वॉज फर्स्ट एनन्सिएटेड बाय द वेदास। प्लीज़ अंडरस्टैंड इट इज़ नॉट इस्लाम, इट इज़ द वेदास। एंड व्हाट डज इस्लाम से? ऐ रसूल, तुम लोगों से कहो तुम तो नबी आखिरुज़्ज़मा हो, तुम तो लास्ट प्रॉफिट हो, यू आर ओनली अ रिमाइंडर। प्लीज अंडरस्टैंड, आई वॉन्ट टू टेल यू दिस माई बॉयज एंड गर्ल्स, माई फ्रेंड्स, वी आर ए नेशन विच हैव अंडर एस्टिमेटेड आवर सेल्स। वी हैव गॉट लॉस्ट इन द कॉन्ट्रोवर्सीज ऑफ सिली काइंड। प्लीज राइज अबव दिस, प्लीज राइज अबव दिस एंड टेक दिस एज अ गिफ्ट ऑफ गॉड। अल्लाह का तोहफा समझो। मैं क्या तुमसे कहूँ, हाय हाय हाय, क्या जब मैं छोटा सा था, चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई थी अवनी और अंबर तल में, पुलक प्रकट करती थी धरती हरित तृणों की नोकों से, मानो झूम रहे थे तरु भी मन पवन के झोंकों से। हिंदी काव्य आकाश के अभिनव उदयमान नक्षत्र हैं, श्री मैथिली शरण गुप्त हिंदी काव्य आकाश के रट रट के अब्बा अम्मा ने पीट पीट के सिखाया।
Now, what is all this Hindu-Muslim? We are all one. Please understand, this is the message of India. This is the message to the world. Let us get out of this rut and come out with the greatness of our country and the spiritual excellence. Maaf kijiyega, main zara sa emotional ho gaya. Magar kyunki zindagi bhar ye kiya aur ye bacche, ye aur beta, tum log zarur seekho, angrezi seekho, german seekho, sab kuch seekho, magar dil se apne mulk ko pehchano. خدا کے لیے گیتا کو پڑھو, خدا کے لیے ویداس کو پڑھو, خدا کے لیے قرآن کو پڑھو, سمجھو تو کہ تم کس خزانے میں بیٹھے ہوئے ہو. تھینک یو سر, معاف کیجیے گا, میں کچھ زیادہ ایموشنل ہو گیا. اور معاف کیجیے گا ذرا سر, میں آپ سب لوگوں کو ایک بہت ضروری بات بتانا چاہتی ہوں. ڈاکٹر منصور حسن کو آپ نے سنا, آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ وہ کیا حیثیت ہیں اور کیا شخصیت ہے. میں بہت فخر سے بتانا چاہوں گی کہ آج ان کا برتھ ڈے ہے, اینڈ ٹوڈے ہی از 84. اور میں آپ سب سے گزارش کروں گی کہ ہم تہے دل سے ان کے لیے دعا کریں کہ وہ برسوں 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 ہم لوگوں کے اوپر اپنا ہاتھ اسی طرح سے رکھے. تھینک یو. چھتر چھایا بنی رہے. سب لوگ ایک سر میں بولو ہیپی برتھ ڈے ٹو سر. Happy birthday to you, sir, and we'll be surely celebrating it after this event. Thank you so much, sir, for guiding us with this spiritual message. Moving on to Dr. Manju Shukla, ma'am. Ma'am, we came to know that you were very active in your UG days in all the co-curricular activities. Ma'am, we would like to know it from you that how this has affected your personality. Meri personality? ایکچولی 65 میں جب سر یہاں آئے تب سے میری زندگی شروع ہوئی ہے نا. ایم بی بی ایس میں میرا ایڈمیشن 65 میں ہوا, اور 31 جولائی کو ہم آئے کے جی ایم سی میں, اور ہاسٹل وی ایل ہاسٹل میں ہم کو روم ملا. اور پاس کریں تو ایکچولی میں بہت زیادہ شیطان تھی, اس کی تو شاید ابھی تک بھی کچھ کم نہیں ہوا ہے, بڈھے ضرور ہو گئے ہیں, پر اب سر کے سامنے بیٹھے انہوں نے پہلے ہی مجھے بتا دیا کہ تم تو بچہ ہو میرے آگے. تو میں ریئلی نا میرے میں بہت زیادہ بچپنا تھا, اور میں اتنی ڈانٹ کھاتی تھی جو ہاؤس کیپر تھی وہاں پہ, جہاں کہیں بھی شور ہو رہا ہوتا تھا وہ مجھے کو پکڑ لیتی تھی کہ یہ منجو شکلا ہوگی, وہ ناک سے بولتی تھی تو مجھے ڈانٹ پٹتی تھی روز. ہم رضائی میں چھپ جاتے تھے جاڑوں میں کہ وہ مجھے جانے نہ, لیکن وہ جان جاتی تھی اور آ کے رضائی کھینچ دیتی تھی. پر ٹھیک ہے, خیر میری زندگی اسی طرح چلتی رہی اور چل رہی ہے ابھی تک. مجھے زندگی کا اتنا تجربہ نہیں تھا, پر لوگ کہتے ہیں یہاں سادگی سے نہیں کٹتی, پر تو سادگی سے رہنے کا میرا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا. میں مست رہتی تھی, پڑھائی میں بہت زیادہ من بھی نہیں لگتا تھا, پر ہمارے ٹیچرس اتنے اچھے تھے, اتنے اچھے تھے کہ ایک نمونہ تو ابھی دیکھ لیا ہے نا. اور تو یہاں پہ کوئی میرا ٹیچر نہیں ہے, سب میرے سے چھوٹے ہی ہیں. تو ان کے نوٹس پڑھ پڑھ کے, اور ہم لوگ ایگزام دینے جاتے تھے, اور ساتھ میں ایک اور بھی بات, ہنومان چالیسا ضرور پڑھ لیتے تھے, کیونکہ پتہ نہیں ہنومان چالیسا پڑھنے کے بعد کون سی شکتی آ جاتی تھی کہ 10 out of 10 مل جایا کرتے تھے.
हमारी दोस्तें मुझसे बहुत इस बात से वो करती थी कि मंजू शुक्ला तुम पढ़ती नहीं हो, फिर तुम्हारे नंबर कैसे आ जाते हैं। तो उसका राज हमें अभी भी नहीं पता, पर आ जाते थे। फिर खैर MBBS हो गया और हमने मतलब मेरिट में भी आ गए, और फिर सोचा गया कि अब पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया जाए। तो वहाँ पर क्वीन मेरी का फोबिया जो था सारों में बहुत ज़्यादा था कि आप वहाँ जाएंगे रेजिडेंसी करेंगे तो साड़ी पहननी है, जूड़ा बनाना है, बाल खुले नहीं। जो बातें रह गई ना मैं वो अब पूरी कर ले रही हूँ, थोड़ी बहुत बाल खुल के इसलिए आ गई। तो जूड़ा बनाना पड़ता था, ज़रूरी था जूड़ा बनाना चाहिए, चोटी बाहर लड़की बाहर, ऐसा हमारे एक प्रोफेसर BN सिन्हा होते थे ऑर्थोपेडिक्स के, वो कहा करते थे। तो हम लोग को जूड़ा बनाना मस्ट होता था, और क्वीन मेरी में जाके हाउस जॉब से हम लोग ने साड़ी पहननी शुरू कर दी थी। अब वहाँ जब हिंदी में मरीजों को समझाना पड़ता था तो बच्चेदानी, यूट्रस को बच्चेदानी, तुम्हारी बच्चेदानी में जख्म हो गया, तुम्हारी बच्चेदानी में ट्यूमर हो गया, यही बोलते रहते थे। तो हमारी एक टीचर थी जो साउथ की थी, डॉक्टर कुट्टी, तो उनको इतनी ज़्यादा आदत पड़ गई बच्चेदानी बच्चेदानी कि वो अपने उन्होंने एक दिन किस्सा सुनाया हम लोग को कि मैं अपने सर्वेंट से कह रही थी कि सुनो मच्छरदानी टांग दो, तो उसके बदले वो गलती से कह गई सुनो बच्चेदानी टांग दो। तो उनके नौकर ने कहा कि साहब क्या कहा आपने, तो कहने लगी कह रहे ना बच्चेदानी टांग दो। फिर दूसरे फिर उनको रियलाइज़ हुआ कि अरे ये मैं क्या कह गई, इतना मतलब हम लोग की ज़बान में बच्चेदानी चढ़ जाता है क्वीन मेरी में काम करके कि और कोई दानी याद ही नहीं आती शायद। फिर दूसरे दिन उन्होंने हम लोग को ये किस्सा सुनाया कि ऐसा हुआ, ये भाषा की एक तो प्रॉब्लम उनको सब हिंदी बोलने में थोड़ी दिक्कत होती थी। ऐसे ही बहुत सारे किस्से होते होते MD कर लिए, MS कर लिया, पर मेरे ही साल से ये सब तरफ MD होने लगा था, दूर हो जाता है बार बार। खैर MD हो गया, फिर फैकल्टी में आ गए, और फिर फैकल्टी से रिटायर भी हो गए, पर हमारी जो फितरत है वो बदली नहीं है अभी, हम अभी भी इंजॉय करते हैं। और कैसे कल्चरल चीज़ों में भी मेरा बड़ा इंटरेस्ट था फर्स्ट ईयर से फर्स्ट, और एनाटॉमी में एक टीचर हुआ करते थे डॉक्टर झा, वो बहुत चिढ़ते थे इस बात से कि हम लोग जो है कल्चरल उसमें गाना वाना गाने जाएं, बहुत डांटते थे जिस पता लग भर जाए। फिजियोलॉजी में थे एक डॉक्टर कुमार, वो कहते थे उनसे कहो कि सर हमने कभी स्टेज पे गाना नहीं गाया, तो वो कहते थे कि अच्छा पहले मुर्दा चीरा था क्या जो अब गाने के बारे में ये बात। तो दो कंट्राडिक्टरी लोगों के बीच में हम लोग ने सरवाइव किया है। बहुतों को बहुत बातें नहीं पसंद आती थी, अगर बाल खुले दिख जाएं तो डॉक्टर कुट्टी कहती थी कि क्या विच की तरह बाल खोल के घूम रहा है। तो हम लोग बहुत सिंपल तरीके से बहुत मेहनत से काम करके इस मुकाम पे पहुँचे, और सर जैसे गुरु मिलते गए और हम लोग का रास्ता बनता गया। और बिंदास मुस्कुराओ क्या गम है, ज़िंदगी में टेंशन किसको कम है, ज़िंदगी का नाम ही कभी खुशी कभी गम है, अच्छा है या बुरा केवल वहम है, बाकी तो। नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू डॉक्टर रमाकांत सर। सर अ लॉन्ग जर्नी फ्रॉम अंडर ग्रेजुएट टू हेड ऑफ द डिपार्टमेंट,
Starting with your UG life, what are the differences you had seen in the MBBS life and the ways of fun of yours and your student of the present time? Please, sir. भाई देखिए, मैं सबसे पहले आप जो फ़र्क की बात कर रहे हैं तो मैं एक आपको बात बता दूं कि आप सबका इस बात का तजुर्बा होगा कि आपके फादर ही कहते होंगे या मदर कहती होंगी कि हमारा टाइम बड़ा अच्छा था, और उनके फादर और मदर उनसे कहते थे कि हमारा टाइम बड़ा अच्छा था, और उनके फादर और मदर कहते होंगे अपने बच्चों से कि हमारा टाइम बड़ा अच्छा था। ये बताइए, टाइम ख़राब कब था? अगर मेरा टाइम अच्छा था और आज का मैं क्रिटिसाइज करूं तो मैं ये बताइए, मेरे फादर कहते थे कि तुम्हारे टाइम में क्या है, हमारा टाइम अच्छा था, तो वो टाइम इसका मतलब कभी भी ख़राब नहीं था। हर समय दुनिया में लोग अच्छे भी थे बुरे भी थे। खैर, इतनी बेहतरीन जो मैंने आज आपके सामने मैंने बात सुनी, हमारे गुरु डॉक्टर मंसूर हसन साहब बैठे हैं, ऑनेस्टली स्पीकिंग इज बीन माई आइडल। एक रोल मॉडल होता है हर किसी के मन में, और उनको मैंने कॉपी करने की बड़ी कोशिश की, लेकिन शायद हो सकता है 1-2% कर पाया हूँ। मेरा एफर्ट आज भी जारी है। इन डॉक्टर साहब का मुझे याद है 4th semester का, मैं पहले एक चीज़ ज़रूर सुनाऊँगा, क्योंकि यहाँ ये कॉलेज जो है ये एक विद्या का मंदिर है, जहाँ पे गुरु शिष्य परम्परा का आज भी बराबर बरकरार है। उसी को डॉक्टर साहब ने बराबर आपके सामने रखा, और मैं बता दूं आपको इस बात को कि लोग विश्वास शायद करने में आपको दिक्कत होगी कि जिसको गुरु का आशीर्वाद मिला, जिसको अपने माँ बाप का आशीर्वाद मिला, वो हमेशा ऊंचाइयों पर लहराता है, वो लैंडमार्क बनाता है और दुनिया के लिए रास्ता बन जाता है। वो चले चलाए रास्तों पर नहीं चलता कि आपको मालूम है ये माइलस्टोन आ रहे हैं, वो माइलस्टोन बनाता है और नए रास्ते कायम करके, नए नए ऑपरेशन, नए नए इलाज करके वो दुनिया के लिए एक लेसन देता है। आपको बताऊं मैं कि मुझे अब तक याद है 4th semester में हम लोगों के एनाटॉमी डिपार्टमेंट में लेक्चर्स होते थे। डॉक्टर साहब मैंने कभी देखा नहीं था, मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ था, तो मैंने देखा ये पढ़ा रहे थे कार्डियोलॉजी के, हार्ट के बारे में। आपको सच बताऊं, वो एक ऐसा ओपनिंग लेसन था मेरे लिए कि उसका मैंने कसम खा रखी थी अगर बनूंगा तो मैं ऐसा ही बनूंगा। तो बन तो ऐसा नहीं पाए होंगे, लेकिन कुछ ना कुछ अंश जरूर दिखाई पड़ते हैं। वो क्या देखा मैंने कि डॉक्टर साहब कभी स्टैटिक ये नहीं है किसी बोर्ड पर खड़े हुए हैं पढ़ाए जा रहे हैं, ये चलते फिरते रहते थे और जीने पर सर चढ़ जाते थे आप, मुझे अब तक याद है। और उस समय इत्तेफाक की बात थी कि मैं पीछे की सीढ़ियों पर कहीं बैठा हुआ था, तो बात करते करते पढ़ाते पढ़ाते, और उस समय ये माइक का इस्तेमाल भी नहीं था, डायरेक्ट बोलते थे बड़ी बुलंद आवाज़ में। आज भी है वो, आपने देखा होगा ऊपर वाले के एक वो है करम है। और हुआ क्या कि आते आते बात करते करते ये मेरी वहाँ पर आके ऐसे हाथ उन्हें रख लिया और बोलते रहे। मैं आपको उस टच का इफेक्ट बता रहा हूँ कि मुझे यूँ लगे जैसे आई एम बींग चार्ज्ड विद इलेक्ट्रिसिटी, एक अजीब वाइब्रेशन। और जब कभी बात होती है डॉक्टर साहब की, मैं बात को हमेशा याद रखता हूँ, और उसके बाद से मैं देखता रहा बराबर। कभी मैंने इनको गुस्सा होते नहीं देखा। मैं तो ब्रह्म कुमारी तो सबके बारे में जाके ओम शांति सीख साख के निराकार ब्रह्म और सबकी चीज़ें मैंने बहुत बाद में सीखी और समझी, और मैंने उसको ग्राह्य कर लिया और उसको मैं मानता हूँ, आज ही मानता हूँ और बात को कहता हूँ। लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग, उस समय जो मैंने फील किया कि वो लोग वाइब्रेशन की बात करते हैं, बहुत पुरानी बात नहीं है, और मैं 1966 की बात कर रहा हूँ कि वो वाइब्रेशन मुझे हमेशा एनकरेज करते रहे। और जब मुझे मौका मिला मैंने अपने गुरु को छूने की कोशिश की। चांस की बात थी, मैं चेस्ट सर्जरी में आ गया तो डॉक्टर साहब से मेरा मुलाकात अक्सर होने लगी। और एक आपको एक बात और सुनाऊँगा, उस फ़र्क की बात तो अपनी जगह पर है कि एक बार सर आपको याद होगा चरण साहब के साथ हम लोग फैज़ाबाद गए थे किसी IMA की मीटिंग में। आपको कसम से बता रहा हूँ कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे जिस दृश्य को मैंने देखा। साइकेट्रिस्ट डॉक्टर राजकुमार साहब थे, शायद उनकी गाड़ी थी, मुझे ये तो नहीं पता कि मैं लेक्चरर था उस समय। और हुआ क्या था कि उसमें उन डॉक्टर राजकुमार ने एक पीछे की सीट पर पीछे कुछ कुशन लगे हुए थे और लगाए थे, इधर साइड में तकिया लगा के हाथ रखने का बनाया था। उस समय गाड़ियाँ इस तरह की नहीं होती थी, और एम्बेसडर कार थी शायद,
और साइड में कर रखा था, उनको इतनी इज्जत के साथ वहाँ बैठाया था, और डॉक्टर साहब भी हमारे संग बैठे हुए थे। तो क्या हुआ कि शायद हम लोग गए, इनका घर वहाँ हजरतगंज के पास में ऊपर कहीं चढ़ के और सब गए थे, तो मैं पीछे पीछे ऐसे ही क्यूरियोसिटी में सर चला गया। डॉक्टर साहब, मैंने देखा कि जाके आपने आंटी जी से बाकायदे इजाज़त मांगी जाने के लिए, मुझे आवाज़ सुनाई पड़ रही थी। मैं उस कल्चर को नहीं भूल सकता, उस एंटीक सामान जो दिखाई पड़ रहे थे वहाँ पे, कर्टन और सब चीज़ें, उनको नहीं भूल सकता। उसका जब नर्सा नीचे उतर के आए तो चरण साहब हमारे जो हेड थे उसके चेस्ट सर्जरी के, उन्होंने ये कहा कि अरे भाई ड्राइवर भाई, यहाँ पे एक आदमी क्या कि जो उसकी ऊंचाई है, उसका कद है मालूम पड़ता है। मैं उस दिन ये देख कर दंग रह गया। सर ने कहा, सर ये ड्राइवर नहीं है। उन्होंने एकदम से कहा, फिर तो उन्होंने कहा ये कार का मालिक है और ये लड़का है मेरा। आप सोचिए जिसकी सोच इतनी ऊंची होगी। तब से मैंने अपने भी ड्राइवर को कभी ड्राइवर नहीं कहा, हमेशा कहता हूँ या तो बोलता हूँ तू कृष्ण है मैं अर्जुन हूँ, और ये उसको बहुत ही इज्जत से पेश आता हूँ कि बच्चे की तरह से। कभी भी मैंने उसको ये छोटे छोटे से सैंपल्स थे जो मैं आपको बता रहा हूँ, और इन गुरुओं के मारे हम लोगों में बदलाव आया। मैंने तो फ़र्क देखा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, लखनऊ यूनिवर्सिटी में बच्चों में जो चीज़ है, मैं किसी को ब्लेम नहीं करूँगा। ये सब कुछ शुरू होता है घर से, उसके बाद आप समर्पित हो जाते हैं, मेडिकल कॉलेज में यहाँ रहते हैं, और यहाँ रहकर आप गुरुओं से पूरी ट्रेनिंग लेते हैं। अगर आपने वास्तव में उनसे कुछ सीखा तो मेडिकल प्रोफेशन की चिंता नहीं करिए। यहाँ पढ़ाई इतनी की जाती है कि अगर आप ना भी पढ़े तो भी आप अच्छे नंबरों से पास तो होते रहेंगे, अच्छे डॉक्टर बन जाएंगे। बट इम्पॉर्टेंट क्या है कि अगर आपने ये कल्चर सीखा, आपने गुरु शिष्य की परंपराओं को समझा, आपने जान लिया कि प्रोफेशन में किताबें पढ़ के तो लाइब्रेरियन भी चाहे तो डॉक्टर बन जाएगा, लेकिन क्यों नहीं बनता? क्योंकि रीज़न ये कि वो प्रोफेशन के वो जो टिप्स कहाँ सीखेगा, विजडम कहाँ से आएगी, और विजडम के लिए हमेशा गुरु का सम्मान होता है, वो आपको हमेशा साथ देगा। यहाँ पर बड़ी तमन्नाओं के साथ आने का मेरा केवल एक कारण था कि डॉक्टर मंसूर साहब का मैंने नाम सुना कि वो आ रहे हैं। मैं बड़ा खुश हुआ, मैंने कंफर्म भी किया, लोग जानते हैं ऑर्गेनाइजर्स, कि मैंने पूछा डॉक्टर साहब आ रहे हैं, तो विनोद जैन साहब ने कहा कि हाँ आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं। मैंने कहा मैं ज़रूर आऊँगा। तो आपको ये बताऊँ, अब जो बात आप कह रहे थे, हम लोग के टाइम में ये मेडिफेस्ट और इस तरह की चीज़ हुआ करती थी, तरह तरह के होते थे। फिर बीच में एक पीरियड आया कि जिस समय ये मेडिफेस्ट बंद कर दिया गया, उसकी समस्याएं थी, मैं वो कहूँगा नहीं क्योंकि इस बारे की हो सकता कि वो समस्याएं बेमतलब पैदा हो जाएं आप लोगों में, तो इसलिए बात छोड़ दीजिए, बंद हो गया, कई साल तक हुआ ही नहीं। उसके बाद उस समय डॉक्टर चंद्रावति साहब प्रेसिडेंट थी शायद ड्रामेटिक्स की, तो उन है ना वही थी, तो उन्होंने फिर हमने बात की कि मैडम ऐसा सब लड़के बच्चे बहुत परेशान हैं कि चाहते हैं करना, ये क्रिएटिव एक्टिविटी है, ज़रूरी काम है, अच्छी बात है। तो कहने लगे रमाकांत तुमको मैं बताऊँगा गागा कर रही हूँ तुम, ये जो करोड़ी बहुत खतरनाक मामला होता है, गड़बड़ होता है, ये होती कॉलेज के और लोग भी आते सब होते थे। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब अरे मैं देखता हूँ, तो मैंने वो चार्ज ले लिया, उसके बाद मैंने इसकी शुरुआत की। लेकिन क्या हुआ कि बीच में दिक्कतें आईं, एक बार परमिशन दी गई, कुछ समस्याएं भी आईं, वो हम लोगों ने मैनेज की। उस समय ही डॉक्टर विनोद जैन, डॉक्टर अशोक, हमारे जो ये हैं ए के श्रीवास्तव, ये सब हमारे पिलर्स हो गए बिल्कुल। हम सब जुट गए, अपने गुरुओं से आशीर्वाद लिया, उनसे बात की, उनसे डायरेक्शन लिए, और प्रोग्राम्स को करना शुरू कर दिया। उसके बाद शायद मेरा अंदाज़ है विनोद, शायद 2007 में हम लोगों ने फिर इसको रैप्सोडी नाम सोच के रखा कि हमेशा के लिए नाम रहेगा, और उसके बाद से ये प्रोग्राम होता। आपको बता दूं कि देखिए हर समय हर तरह के लोग होते हैं। उस प्रोग्राम को करने में जब वाइस चांसलर चूड़ामणि जी थी, उन्होंने जब परमिशन दे दी और सब तैयारी हो गई, तो एक दिन पहले प्रोग्राम के एक यहाँ पर एक लेटर रिसीव हुआ जिसमें था कि यहाँ पर कल बम ब्लास्ट होगा, याद है? और ये जब पता लगा तो मैडम ने भी हमसे कहा कि डॉक्टर साहब बताइए क्या करना चाहिए। हमने कहा डॉक्टर साहब डरिएगा नहीं, कोई ब्लास्ट वास्ट नहीं होगा, आप पुलिस को इन्फॉर्म करिए, हमारा काम लॉ का नहीं है। और यहाँ वाकई मैं कह रहा हूँ आपसे, आप सोच नहीं सकते, KGMC एक छावनी बन गया था, और प्रोग्राम हुआ और पूरी शान से हुआ, और याद है रात के 1:30 बजे तक, बल्कि DM साहब भी हमसे कहने लगे थे उस दिन कि डॉक्टर साहब ये पलाश चेंज शायद गा रहा था उस दिन, बहुत ठंडक थी,
कि अब हम कुछ कर नहीं पाएंगे, कोई इतनी क्राउड है. हमने कहा सर कुछ करना भी नहीं पड़ेगा. और आई एम प्राउड ऑफ माई स्टूडेंट्स कि उस समय जो मेरे जूनियर्स स्टूडेंट्स सारे लोगों ने पार्ट लिया था, यही पुलिस थी, यही लोग थे, बाकी पुलिस वालों ने कुछ नहीं किया और करना भी नहीं था. तो हम लोग खुद एनफ हैं, हमारे हम लोग जो सामने खड़े हो जाते हैं हमारा स्टूडेंट हमारी बात को मानता है. तो उस दिन एक लास्ट तरीके से मेमोरेबल प्रोग्राम हुआ, सब खुश थे. और उसके बाद से रेपसोडी आगे बढ़ चला. किस इसमें क्या हुआ, ये टीम वर्क ने काम किया. और टीम वर्क में वही लोग थे जो यहाँ की परंपराओं में बड़े हुए पनपे. आप सोचिए 66 में आने के बाद आज के डेट में मैं आज भी जब देखता हूँ अपने गुरुओं को तो मुझे इतनी खुशी होती है. मैं तो सबसे कह रहा था कि सर हम लोग दुआ करते हैं कि आप हमेशा रहें, क्योंकि आपको देख के मुझे महसूस हुआ मैं अभी भी जवान हूँ, मैं अभी भी यंगर हूँ. क्योंकि बड़े रहने से, उनके हाथ रहने से, उनकी दुआएं रहने से ये बड़े अच्छे मौके हैं जब आप ये सुन रहे हैं. और मैं समझता हूँ कि आप लोगों में कोई वो नहीं है, आप सब अप्रिशिएबल हैं, आप सब आगे जाएंगे. बट बी द बिगेस्ट ड्रीमर, हमारे यहाँ लोगों ने सिखाया हमको कि बी द बिगेस्ट ड्रीमर, कभी छोटा सपना मत देखना और किसी कहने से निराश होकर उसको काटना भी नहीं. जो सोचो वो तुम हो जाओगे, लेकिन उसमें कशिश होनी चाहिए, किलिंग इंस्टिंक्ट होना चाहिए और डरना नहीं. कि ये बस इतना ध्यान रखना बैठ के कि किसने ये कहा कि राह में कलियां होंगी, राह चलनी है तो कांटों पे भी चलना होगा. और तुम अगर हम वक्त के हम राह से नहीं चल पाए तो वक्त हम दोनों को ठुकरा के निकल जाएगा. याद रखो कि वी चेंज अकॉर्डिंग टू टाइम, बट ऑन द सेम टाइम हमारी वैल्यूज मल्टीप्लाई करती रहनी चाहिए. आप सोच सकते हैं कि कार्डियोलॉजी जब बना तो रक्षा ने सुनाई दी आपको किस तरह बना. हम लोगों ने उस तरह के काम भी किए थे कि जब आइसोलेशन में डिंगी एंड डार्क एटमॉस्फेयर पड़ा था, सारे लोग जानते होंगे, हम लोगों ने मरीजों से भी धीरे धीरे जो ठीक होते गए उनको अपने आप लाके दिया और उनसे डिस्टेम्पर कराया, पेंट कराया, सब कराया, एक एक गमले लगवाए और उसको सजाते थे, एक एक बल्ब डोनेट कराया. एक टाइम ऐसा भी आ गया था. लेकिन ये कि हम हिम्मत नहीं हारे, हमने जान लिया था कि हमें अपने मंजिल तक पहुँचना है और पहुँचे. कितनी भी चाहे रास्ते में बाधाएँ आएंगी, उन बाधाओं से हम नहीं डरते. वो आदमी क्या जो बाधाओं से डरेगा, क्यों हमने हर किसी अपने सीनियर को देखा, उसने डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किए. डिपार्टमेंट की क्राउड कंट्रोल में जब मैंने मंसूर हसन साहब को देखा कार्डियोलॉजी में, कि मैं वास्तव में कह सकता हूँ उस बात को मैं समझा नहीं पाऊँगा कि जब हेड कोई और थे, डॉक्टर साहब हेड भी नहीं थे, और वो बैठे किसी का ओपीडी हर एक को समझा रहे हैं. कल आपको मुझे वो सेंटेंस याद है जब मैं भी सीनियर प्रोफेसर हो चुका था, लेकिन डॉक्टर साहब कह रहे थे कि आपको ये बेड क्यों मिली थी, किसी को बता रहे थे, वो जाना नहीं चाहता था. तो उन्होंने कहा कि इसलिए मिली थी कि कोई सीरियस पेशेंट ठीक होने के बाद यहाँ से मेरे समझाने पर चला गया था घर, और आप जब जाएंगे तो आज एक सीरियस पेशेंट आने के लिए बैठा हुआ है, इसलिए मैं आपसे हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि आप घर जाएं, आप सेफ हैं, महफूज हैं, कोई दिक्कत नहीं. तो फ्रेंड्स, मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँगा कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. याद रखना, हम अगर इस रास्ते पर चलेंगे तो ये धर्म ये बातें आपके दिमाग में कभी नहीं आएंगी. वी हैव टू बी डिफरेंट. बहुत सही मैसेज दिए आजकल, मिशन समझ लिए हम लोग. हम किसी के बहकावों में नहीं आएंगे, हम सब एक हैं. और बिल्कुल हमारा कोई हमारा एक ही धर्म है मानवता, और हम उसी के हैं, हम एक ही जगह के रहने वाले हैं, उसका नाम है हिंदुस्तान. तो हमारे अंदर सब में ये फीलिंग होनी चाहिए कि वी मस्ट ट्राई टू ट्राई टू रेक्टिफाई ईच अदर. कोई गलती कर रहा है उसको रास्ते पर लाओ, कि जो भटक रहा हो उसको रास्ते पर लाओ. ये नहीं कि हम भी उनके संग भटक जाएंगे. तो ऐसा करेंगे तो किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी और कॉलेज जैसे फेमस रहा है, और जॉर्जियन ट्रेडिशन हमेशा दुनिया में झंडे फहराता रहेगा. याद रखो यार कि किसी दुनिया में किसी कोने में मैंने तो नहीं सुना कि नदियों के कोई संगम है. हिंदुस्तान के अंदर नदियों के संगम मौजूद हैं. हु मेड देम, ये भी उदाहरण है इस बात का. तो मैं भी इस बात का बहुत बड़ा प्रवर्तक हूँ, और बिल्कुल मैं मानता हूँ बैठ के कंसंट्रेट करने के लिए हमने आइडल्स को बनाया, लेकिन रियली में जो है वो आपको वो उसमें ब्रह्म कुमारी वाले भी यही बात कर हमेशा समझाते हैं बैठ के कि निराकार ब्रह्म है और वो एक शक्ति है. तो इसलिए आप उसके साथ समझ लीजिए, उसके जो डेलीगेटेड पावर्स वाले लोग हैं वो कौन हैं, वो आपके गुरु हैं. विद दोज थिंग्स आई रियली विश यू ऑल द बेस्ट. और मैं समझता हूँ कि गुरु शिष्य परंपरा
आप जिंदा रखेंगे, और एक बार फिर से आप जोरों से हमारे गुरु के लिए हैप्पी बर्थडे कहिए पूरी ताकत से, हैप्पी बर्थडे सर। थैंक यू, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। मूविंग फॉरवर्ड टू डॉक्टर ए के श्रीवास्तव सर। सर, यू केम हियर एज अ पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट इन एनाटॉमी बैक इन 70s, द गोल्डन एरा। एज अ रेजिडेंट एंड देन एज अ टीचर, यू हैड एनकाउंटर्ड थाउजेंड्स ऑफ योर पीपल इन डाइसेक्शन हॉल एंड इन एनाटॉमी डिपार्टमेंट। एनी इवेंट फ्रॉम द डाइसेक्शन हॉल एंड द डिपार्टमेंट यू वॉन्ट टू शेयर विथ अस? Not only post graduation, I actually started my career in 1968 as a BDS student. You know, my destiny is little bit complicated. तो मैंने पहले BDS में एडमिशन लिया 68 में, और मैं 68 के मेन एग्ज़ाम में फेल हो गया एक सब्जेक्ट में। तो सब लोग कहते थे भाई क्या हुआ, हमने सप्लीमेंट्री आई है, दो नंबर कम थे डेंटल मटेरियल्स में। और हमारे चाचा जी यहाँ के पुराने लेक्चरर थे, उनके अब कुछ नाम नहीं लूँगा मैं किसी का, लेकिन उनके एक दोस्त थे जिससे उनकी लड़ाई थी। तो मेरे सीनियर ने कहा अब गुरु तुम्हारे तो अब लग गई, अब तुम ये पास नहीं हो पाओगे। हमने कहा भाई क्या करें फिर, तो हम चुपचाप अंडरग्राउंड हो गए और MBBS में बैठ गए एग्ज़ाम में। एंड सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद PMT में बैठे, PMT में सिलेक्शन हो गया। एक यहाँ पंडित जी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस में क्लर्क थे, नहीं चप वो थे PN थे, उनसे मैंने कहा कि PMT का रिजल्ट निकल आया है, कहने लगे हाँ। तो मैंने कहा जरा ये रोल नंबर देख के आना, तो उसने कहा साहब ये नंबर तो पास हो गया, इसका तो हो गया सिलेक्शन। तो मेरा सिलेक्शन 69 में MBBS में हो गया। अब बड़ी दुविधा में, लेकिन मैं 68 से यहाँ पर डिसेक्शन हॉल में जा रहा था, मन तो नहीं मानता था। 69 में पढ़ने चला गया, MBBS करके आया, फिर ये जुनून था कि KGMC में तो रहना ही रहना है। तो मैंने NATP ज्वाइन कर ली। NATP ज्वाइन करने के बाद जो आप पूछ रहे डिसेक्शन हॉल का किस्सा, एक किस्सा ऐसा है जो शायद, तो आपको मैं बता रहा था कि मैं उस सप्लीमेंट्री में भी पास हो गया। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत गलत बात है, लोग डरा रहे थे पास नहीं हो गए, क्या होगा वो नहीं होगा, सप्लीमेंट्री में मैं निकल गया। क्यों, मेरा थोड़ा लेट एडमिशन हुआ था BDS में, तो कुछ पढ़ाई में कमी रही होगी, कोई बात नहीं। तो जब से मैंने जीवन में एक गांठ बांध ली, कोई भी टीचर, बच्चों कोई भी टीचर किसी लड़के को जान के फेल नहीं करता है। ऑलवेज वी ऑलवेज ट्राई टू हेल्प ऑल द स्टूडेंट्स। हम क्लास में जाते थे, थोड़े सख्त थे, आई वॉज लिटिल बिट टेरर इन द क्लास, आवाज़ बुलंद है, गाते भी थे, चिल्लाते भी थे। तो लड़कों से यही कहते, देखो इन साइड द क्लास आई एम योर टीचर, आउट साइड द क्लास आई मे बी योर ब्रदर, मे बी अंकल, मे बी लाइक योर फादर। तो क्लास में आप मिसबिहेव मत करिए, एक तो ये बात हमेशा गांठ में बांध सकते। दूसरी बात, तो जो मैं डिसेक्शन हॉल का किस्सा बता रहा हूँ, तो हम लोग डेमोन्स्ट्रेटर थे, तब रेजिडेंट नहीं होते थे, डेमोन्स्ट्रेटर थे, और हम लोग 7 लोग डेमोन्स्ट्रेटर थे, जो दैट वाज अ रिकॉर्ड कि इन एन एडमिट डिपार्टमेंट वी यूज टू हैड 7 डेमोन्स्ट्रेटर्स। तो उन 7ों में से सब लोग बैठे थे, हम और डॉक्टर नरेश गोयल साहब थे। तो हम लोगों को पीछे से कहीं से धुआं नज़र आया, डिसेक्शन हॉल में धुआं नज़र आया। तो डिसेक्शन हॉल में धुआं नज़र आया, तो आप लोग सब अंडर ग्रेजुएट यहाँ के हो, आपने देखा होगा लेक्चर थिएटर से एक रास्ता निकलता है DH में। तो हम लोग पीछे से गए और हम लोगों ने 2 लड़कों को पकड़ लिया सिगरेट पीते हुए, डिसेक्शन हॉल में सिगरेट, कैन यू इमेजिन। और उन लड़कों को बुला के हम लोगों ने लेक्चर थिएटर में बुला लिया और कहा बेटा दंड बैठक लगाओ 500, और वो 50 में गिर पड़े, बोले सर अब नहीं होगा। और आप यकीन मानिए वो लड़के आज भी दंडवत प्रणाम करते हैं जब भी मिल जाते हैं। तो ऐसा था गुरु शिष्य का रिलेशनशिप हमारा। उसके बाद फिर हम 84 में लेक्चरर भटकते रहे, आगरा में लेक्चरर रहे, कानपुर में रहे,
पर हम शर्मा जी रोज़ सुबह 4 बजे जाते थे. कैन यू इमेजिन 4 o'clock इन द मॉर्निंग वी यूज टू गो टू कानपुर. वी डिड डेली पैसेंजरिंग और हम लोग शाम को लौटते थे रात में 8 बजे. अगेन नेक्स्ट डे वी यूज टू गो बैक टू कानपुर. तो 4 साल हम लोग कानपुर में रहे. शर्मा जी थोड़ा ज़्यादा रहे पर दिन में जुनून था कि KGMC में आना है. और KGMC में 84 में फैकल्टी में आ गए. उसके बाद से 2016 तक रहे और पहले भी डेमोन्स्ट्रेटिव पीरियड में भी थोड़ा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते थे और उसके आगे भी रहे. और 84 से तो अब तक मैं 2016 तक बराबर चलता रहा. और आपको जान के खुशी होगी इस हाल को बनवाने में थोड़ा बहुत मेरा भी कंट्रीब्यूशन है. कंट्रीब्यूशन इस सेंस में है कि ये कन्वेंशन सेंटर जब बना तो मुझको इंचार्ज बनाया गया एंड वी हैड नो मनी. लेकिन किसी तरीके से हम लोगों ने इसको चलाया सोसाइटी बना के. और मैं बाबू लाल जी टंडन का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उनसे मैं कह के हर बार कहता बाबू जी ये वाला हाल पूरा करें. इसकी नींव वगैरह पड़ी हुई थी कि ये इसको हॉल को पूरा करा दीजिए. वो कहें श्रीवास्तव तुमको क्या परेशानी. हमने सर हमारे 400-200 बहुत कम हॉल, बहुत छोटे हॉल और हम परेशान हो जाते हैं. लोग मांगते हैं कोई हमारे पास बड़ी जगह नहीं है. हम लोग डिपार्टमेंट के एनुअल फंक्शंस होते थे, एनुअल डे होता है, नीचे शादी ब्याह के लिए दिया जाता है, यहाँ पे बहुत ज़रूरत है. तो उन्होंने किसी तरीके से इकट्ठा करके MPLAT फंड से फिर और फंड निकाला और ये सब सुपरविजन में मेरे ये फर्निशिंग हुई है. तो ये हॉल जो है तो मुझे थोड़ा गर्व लगता है कि चलो इस हॉल में बैठे हैं. और आपको मैं एक और बात बता दूँ कि मैं बहुत बीमार हूँ इस समय. आई एम नॉट वेल. लेकिन इस स्टेज का ऐसा जुनून है, पैशन है स्टेज पे आने का कि मुझको आना पड़ा. एंड यू विल बी सरप्राइज दैट आई हैड टू गो फॉर बोन मैरो एग्जामिनेशन डे यस्टरडे. हाँ नहीं, निगेटिव नहीं मैडम. मैं तो जिंदा दिल आदमी हूँ. जिंदा दिली जिंदगी क्या है, जिंदा दिली का नाम है. मुर्दे क्या खाक जिया करते हैं. तो बहादुर हूँ ऐसा नहीं है, इतना डेस्परेट नहीं है. लेकिन जैसे ही दीक्षित का और सुधीर का फ़ोन आया तो मैंने कहा नहीं मैं आऊँगा. आई विल शेयर माय एक्सपीरियंस. और कुछ आपको पूछना सर विवेश की यू गेट वेल सून. एंड सर वी केम टू नो दैट देयर इज अ फेमस सॉन्ग ऑफ योर्स इन एनाटॉमी डिपार्टमेंट, दैट हलवा वाला सॉन्ग. वी रिक्वेस्ट यू टू शावर योर लव फॉर अस. तो वो जरा वो लाओ. वो हलवा वाला तो नहीं गाऊंगा, दूसरा अच्छा गाना गा देता हूँ. अच्छा सर जरा उसको बुलाओ. भागीरथ लीड देना जी. से अब जो जरा सा पढ़ाने वाले होते हैं ना बड़े चालू हो जाते हैं. सिर्फ ये गीता का एक छोटा सा श्लोक लीड. आगे कदम बढ़ाएं जिन्हें सूझता नहीं. अरे भाई आगे बढ़ो. आगे कदम बढ़ाएं जिन्हें सूझता नहीं, रोशन चिराग राह किए जा रहा हूं मैं. क्या बात. उसके बाद क्या कहता है, ऐसी भी एक निगाह किए जा रहा हूं मैं, जर्रों को महरुमा किए जा रहा हूं मैं जर्रों को उठा के सितारे बना रहा हूं. गुलशन परस्त हूं पर गुल ही नहीं मुझे अजीज, कांटों से भी निबाह किए जा रहा हूं मैं. गुलशन परस्त हूं पर गुल ही नहीं मुझे अजीज, कांटों से भी निबाह किए जा रहा हूं मैं, ऐसी भी एक निगाह किए जा रहा हूं मैं. बहुत बढ़िया. This month we are having golden jubilee of 1971 batch and it will be 50 years for both of you, ma'am and sir, related to KGMU. Ma'am, my question to you is, in my batch we are 64% of girls, female students. Ma'am, what was it like in your time and also the sports participation of females in your time, ma'am? Sports. आपने जिससे सवाल पूछा वो यहाँ की runner up athlete थी और 3 साल तक रनर अप एथलीट रही. और मेरे पास उसकी एक ट्रॉफी है और डॉक्टर कवल चावला MBBS बैच की, मेरी कंटेम्प्रेरी सेम बैच, वो एथलीट की जो है मास्टर थी, चैम्पियन थी,
क्यों? क्योंकि उसको साइकिलिंग आती थी और मुझको साइकिलिंग नहीं आती थी, इस वजह से वो रनर अप, मैं रनर अप रही और वो हमेशा फर्स्ट रही। 71 बैच में मैं यहाँ आई तो मेरी बड़ी दो यादें जो हैं वो बड़ी अजीब सी हैं, सुनने में भी अजीब लगेगी। मेरा जो मेडिकल हुआ वो अपने बैच के साथ नहीं हुआ, दो दिन लेट हुआ, तो मुझको जो है 3 टीचर अलॉट हुए मेडिकल करने के लिए। वन वाज प्रोफेसर बीएन लाल, सेकंड वाज डॉक्टर प्रभा मेहरा एंड थर्ड वाज डॉक्टर केसी गर्ग। तो जब हम डॉक्टर केसी गर्ग के पास पहुँचे तो वो थे नहीं, तो उन्होंने, उनके जो रेजिडेंट थे कोई राजश्री गुप्ता थी, उन्होंने कहा अभी आप जाइए, आप डॉक्टर बी एन लाल से अपना करा लीजिए, फिर आप जो है ऑप्थैल्मिक में वापस आ जाइएगा। मैं आर्मी बैकग्राउंड से हूँ, मेरे फादर आर्मी में थे, नाउ ही इज नो मोर। अब वो अपना फौजी स्टाइल में ब्लेजर और टाई वो सब ड्रेसअप होके आए, उन्होंने सोचा बेटी का एडमिशन कराने जा रहा हूँ तो थोड़ा ठीक ठाक होके जाना चाहिए। पहला झटका ये लगा कि जब हम डॉक्टर बी एन लाल, उस दिनों रेडियोलॉजी एक ही सब्जेक्ट था, देर वॉज नो रेडियो डायग्नोसिस, नो रेडियोथेरेपी, ओनली वन डिपार्टमेंट, दैट वॉज रेडियोलॉजी। तो उनका कमरा ऐसा था, पहले घुसो तो थोड़ी सी लाइट, फिर थोड़ा सा आगे जाओ तो अंधेरा, और उसके और आगे जाओ तो थोड़ी सी लाइट, ऐसे टेढ़ा मेढ़ा होके उनका कमरा। और जब मैं और मेरे फादर अपने पेपर्स लेके उनके सामने पहुँचे तो डॉक्टर बी एन लाल ने कहा दंतुक बनने आई हो? आई हैड नेवर हर्ड ऑफ व्हाट इज दंतुक। मैंने कहा नो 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 सर, आई हैव कम टू डू बी डी एस। हाँ वही दंतुक ही तो बनने आई हो। इट वॉज वेरी शॉकिंग। ये धमाका हो गया डॉक्टर बी एन लाल का, एंड लेटर ऑन ही हैड बिकम आर प्रिंसिपल ऑल्सो। तो मैंने कहा नहीं सर, मैं बी डी एस करने आई हूँ, बिकॉज आई वॉज वेरी बोल्ड, सिंस आई वॉज फ्रॉम आर्मी बैकग्राउंड, आई वॉज वेरी बोल्ड गर्ल बिंदास। तो मैंने कहा मैं बी डी एस करने आई हूँ सर। तो मेरे फादर को कहते हैं सरदार जी मत मारी गई है क्या आपकी? माई फादर वॉज शॉक्ड, ये मत मारी गई है, अच्छी बड़ी लड़की है, ले जाओ वापिस इसको और जाके इसको कुछ पढ़ा दो, बीएससी एमएससी करा के इसका ब्याह कर दो। मैंने कहा यार ये कैसे टीचर है जो बच्चों को आने से पहले ही डिस्करेज कर रहे हैं कि आना नहीं। मेरे फादर बोले सर ये बीडीएस करने, बोले बाप बेटी एक ही तरह के हो क्या? दोनों को समझ में नहीं आता दंतुक क्या होता है? जब रैगिंग होने लगी तो पता चला दंतुक और मंडूक क्या होता है, मंडूक एमबीबीएस और दंतुक बीडीएस। सेकेंड झटका उसी दिन मुझको लगा, डॉक्टर आरवी सिंह हमारे प्रिंसिपल होते थे और उनके एक सरदार जी थे जो उनके पीएस थे। जब मेरे सारे डॉक्यूमेंट पूरे हो गए और मैं मेडिकल के कागज़ लेके जब एबी में पहुंची, तो उन्होंने कहा वो तो सर्जरी कर रहे हैं, सर्जरी डिपार्टमेंट में आपको ले चलता हूँ और आपका वहीं साइन करा देते, फिर आप फीस जमा कर दीजिए और जाके ज्वाइन कर लीजिए। अनदर शॉक फॉर मी, मैं जब पहुंची तो वो क्लर्क जो थे वो मेरे साथ डॉक्टर आरवी सिंह साहब के कमरे में पहुंचे। मैंने अपनी ज़िंदगी में, एक तो आर्मी वाले थोड़े वैसे ही खपती होते हैं, तो मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी को कुर्सी पे पलथी मार के बैठे हुए नहीं देखा था। तो जब मैं अंदर गई, वो सरदार जी थे जो उनके पी एस थे मिस्टर सूदन, मैं उनके साथ जब अंदर गई तो देखा डॉक्टर आरवी सिंह, अगर किसी को सर वो थोड़े हेफ्टी बाल्डी थे तो साथ वो बैठे हुए गाउन, ऑपरेटिंग गाउन पहन के पलथी मार के कुर्सी पे बैठ के चाय पी रहे थे। और उनके साथ इफ आई वेगली रिमेम्बर तो डॉक्टर एन सी मिश्रा थे, वो भी कुछ उसी तरह से बैठे हुए थे। और दो टीचर कोई और थे, शायद प्रोफेसर साई थे, वो उन्होंने जो है अपनी जो टांगे थी वो टेबल पर रखी हुई थी। तो मैं बाहर आके अपने फादर से बोली पापा मैं यहाँ नहीं पढ़ सकती। बोले क्यों? मैंने कहा यहाँ के तो टीचर्स को बैठने, कुर्सी पे बैठने की ही तमीज़ नहीं है, देखिए एक पलथी मार के बैठा है, दूसरा जो है वो कुर्सी पे मेज़ पे पैर रखे हुए है।
बाहर निकले तो यू नो आई वॉज लिटिल डिस्गस्टेड कि मैं कहाँ आ रही हूँ पढ़ने के लिए, अच्छा खासा मेरा घर द्वार पढ़ने वाली लड़की, मैं यहाँ कहाँ आ रही हूँ, आई थिंक मुझे नहीं आना चाहिए। लेकिन एक जुनून था मेरे को बचपन से, क्योंकि मैंने आर्मी के डॉक्टर्स देखे थे, फादर आर्मी में थे तो मैंने आर्मी के हॉस्पिटल्स देखे थे, स्पिक एंड स्पैन, कड़क यूनिफॉर्म, वाइट एप्रन, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग, बढ़िया बढ़िया बातें, तो मुझे लगता था ये प्रोफेशन सबसे अच्छा है, डॉक्टर बन जाओ गुरु ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। और मैंने जब सब्जेक्ट चूज करने की बारी आई साइंस के लिए नाइन्थ में, तो मैंने आर्ट्स लिया, क्योंकि मेरे फादर फील्ड में पोस्टेड थे तो मेरी मदर उतनी एजुकेटेड नहीं थी, तो उन्होंने कहा बेटा जो तुम्हारी फ्रेंड्स सब्जेक्ट ले रही हैं वो तुम भी ले लो, तो मैंने भी आर्ट्स ले लिया एंड आई डिड टेंथ विद आर्ट्स। आप लोगों को सबको शौक लगेगा, और मैंने गुड फर्स्ट डिवीजन से पंजाब यूनिवर्सिटी से आर्ट्स में टेंथ किया, मैट्रिकुलेशन उस ज़माने में मैट्रिकुलेशन होता था। और मेरे फादर जब फील्ड पोस्टिंग से आए तो मैंने कहा पापा, मैं जब हुई तो ये था कि पंजाब में उन दिनों हिमाचल पंजाब एंड हरियाणा वाज वन, तो उन दिनों ये पंजाबी सूबा एंड ऑल दैट ये सब लफड़ा बहुत चल रहा था, और पंजाब का जो चीफ मिनिस्टर था वो लड़कियों को बहुत प्रमोट करता था एजुकेशन के लिए, तो उस ज़माने में 32 रुपये स्कॉलरशिप टिल यू फिनिश योर एजुकेशन एंड एज मच एज यू वॉन्ट। तो सब लोग मेरी माँ को बहुत मुबारक देने लगे, अरे भाई तुम्हारी बेटी तो बस हो गई, तुम्हारी तो किस्मत तर गई। मैंने अपने ब्रदर से कहा देखो भाई मुझे डॉक्टर बनना है, उन्होंने कहा नहीं डॉक्टर तो तू अब नहीं बन सकती, तू मास्टर नहीं बन सकती है, बीए कर सकती है, एमए कर सकती है, लेकिन तू डॉक्टर नहीं बन सकती। मैंने कहा मैं डॉक्टर ही बनूंगी और कुछ नहीं बनूंगी। अब जब मेरे फादर फील्ड से वापस आए तो मैंने कहा पापा मेरा एडमिशन जो है साइंस वाले स्कूल में कराना है, और मेरे बाप को पता ही नहीं कि मैं साइंस पढ़ी हूँ या आर्ट्स पढ़ी हूँ, कि उन दिनों माँ बाप को एक ही पता होती थी बात कि बच्चे की स्कूल से कोई शिकायत ना आए और बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट में अच्छे नंबर से पास हो जाए, इससे ज़्यादा माँ बाप की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती थी, आप शैतान हैं बदमाश हैं कुछ भी है सब चलेगा, लेकिन पढ़ाई में नंबर वन होना चाहिए। पापा ने कहा हाँ हाँ बेटा तुमको साइंस में एडमिशन मिल जाएगा। अब जब हम अलवर मेरा फादर की जहाँ पोस्टिंग हुई, मेरे फादर जो थे वो रोज़ मेरे कागज़ पत्र लेके स्कूलों में जाएं और मेरे को नकार दिया जाए, और मैं ठान के बैठी रही कि मैंने पढ़नी है तो साइंस पढ़नी है, नहीं तो नहीं पढ़नी, क्योंकि मुझे तो डॉक्टर बनना है। और अल्टीमेटली आई गॉट एडमिशन इन वन कॉलेज इन PUC वेयर 1700 बॉयज वर देयर एंड आई वॉज द ओनली गर्ल। मैंने कहा मैं पढ़ के दिखाऊंगी, और जब क्लास में पढ़ने के लिए मैं बैठी तो मुझे ना पता चले ये केमिस्ट्री का है, H2SO4 ऑक्सीजन निकल गई, भाई कहाँ निकल गई, कुछ समझ ही नहीं आए, और घर में आऊं तो माँ की डांट पड़े, पढ़ोगी नहीं फेल हो जाओगी तो शादी कर देंगे, और यहाँ ये है तान लगा के बैठे कि डॉक्टर बनना है। What I want to tell you, if you think you have determination, you can achieve your goal. So finally, I came in this institute, became BDS, joined MDS, did my MDS, became faculty, and I retired as a dean, which I had never thought of that a student who was an arts student will reach the height of the profession. My only advice to my dear students, my junior faculty, do your work with honesty. जो भी काम करो, जो भी चीज सीखो, उसको दिल लगा के सीखो। आप perfection अपने आप से ही achieve कर लोगे जब आप दिल लगा के उस काम को करोगे। There is nothing which is not possible on the earth. You can achieve everything provided you have a zeal to achieve. Thank you. Thank you so much, ma'am. Moving on to Dr. PK Sharma, sir.
Sorry, sir. Sir, we request the sound system to get ready. Sir is going to sing for us. हेलो, साजन का गाना है। जिए तो जिए कैसे, हाय बिन आपके। जिए तो जिए कैसे, हाय बिन आपके। लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके। Everybody.
आनंद सुब्रमण्यम साहब का ये स्टैंजा है। Sir, the audience is the proof that we all enjoyed it a lot. Moving on to Dr. P.K. Sharma, sir. Sir, how was it when you, we want to know the, how you planned and executed your first bunk in UG life. Also, so we want to... ये इस कॉलेज की रवायत है कि जो बहुत अच्छा गाता है उसको टीचर कुछ देते हैं। दिस इज फॉर डॉक्टर ए के श्रीवास्तव। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। सर, आई वुड लाइक टू रिपीट द क्वेश्चन। हिंदी में बोलेंगे, हिंदी में क्वेश्चन पुट अप करिए। ओके सर। सर, हम ये जानना चाहते हैं कि आपने अपना पहला यूजी लाइफ का बंक कैसे प्लान और एग्जीक्यूट किया था। ओह। और आप कहाँ गए थे? सर, एक और रिक्वेस्ट है, हमें पता चला है कि आप बहुत अच्छा पोएम्स लिखते हैं। लिखता तो नहीं, कुछ बोल देता हूँ। यस सर, वी वुड रिक्वेस्ट दैट। थैंक यू सो मच सर। इसके पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूँ, डॉक्टर ए के श्रीवास्तव के लिए मैं कहता हूँ, शायद पता नहीं किसके लिए कह रहे थे जिए तो जिए बिन आपके, लेकिन आप सर ये विश्वास रखिए कि आपको जिंदा रखेंगे, हम आपके साथ हैं। थैंक यू सो मच मैम। इन्होंने कहा बंक कहाँ मरा पहला, उस जमाने में थोड़ा बंक कम होता था, पहली बात तो। हाँ, कभी कभी जाते थे हम लोग और कुछ एसपी से चल के वीएल से होते हुए किसी को लेते हुए कभी चले जाते थे। और आज भी वही
चीज़ है, क्योंकि मैं मानता हूँ जब मंजूर हसन साहब बोल रहे थे तो मुझको ऐसा लग रहा था कि वो जो KGMC के बारे में कह रहे हैं, इट इज़ ऑल रोमांस, इट इज़ ऑल लव, और वो रोमांस आज भी है SP से चल के, क्योंकि SP से जो हवा चलती है जब तक वेल ना पहुंच जाए तब तक बात नहीं बनती। लेकिन ये जो रोमांस है ना, ये रोमांस होना चाहिए, है आया कि आबो हवा में है, क्योंकि वो लखनऊ में है। क्योंकि साहब ये जो लखनऊ हमारा शहर है ना, ये मोहब्बत का शहर है, ये मोहब्बत का शहर है जनाब। यहाँ सवेरा सूरज से नहीं, किसी के दीदार से होता है। और KGMC से जो मोहब्बत है, मैं कुछ ऐसे बयान करूँगा कि आग इतनी कि सागर उबाल कर रख दे। KGMC के प्रति क्या है, देखिए, आग इतनी कि सागर उबाल कर रख दें, बात आ जाए तो पर्वत उखाड़ कर रख दें। तो आग इतनी कि सागर उबाल कर रख दें, बात आ जाए तो पर्वत उखाड़ कर रख दें। KGMC हमें तेरी है सौगंध, तू कहे तो कलेजा निकाल कर रख दें। तो दिस इज व्हाट द लव फॉर द KGMC, और वी हैव बीन टॉट लाइक दैट, हमको ऐसे पढ़ाया गया। सिर्फ यही बातों में नहीं, क्योंकि हमारे जो टीचर्स थे, मंजूर हसन साहब के लिए मुझको अभी तक याद है, डॉक्टर NN गुप्ता ने जब उसका इनाग्रेशन किया था तो उन्होंने जो शब्द थे उनके, बोले जैसे ही मैंने डॉक्टर मंसूर से कहा कि आपको कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश करने है, उसी समय वो मजदूर भी हो गए, कारीगर भी हो गए, प्लम्बर भी हो गए, और सब कुछ हो गए और कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट बन गया। ये है मोहब्बत KGMC के प्रति, और यही आपको बरकरार रखनी है, यही बरकरार रखनी है आपको। अच्छा, अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा एनाटॉमी में, जो मैंने बहुत बारीकी से जांचा है, समझा है। दो टीचर बहुत बड़े अच्छे हुए, जिनका नाम है अभी भी, डॉक्टर हलीम और डॉक्टर दास, मंजू साहब इससे इत्तेफाक करेंगे। हलीम साहब में खासियत क्या थी, देखिए टीचर्स आज के ज़माना क्या है साहब, PPT हुआ, पढ़ लिया, कोई पढ़ाई नहीं हुई, नहीं समझ सकते। जब तक आप किसी चीज़ को बनते हुए खुद नहीं देखेंगे, तब तक आज में वो जज्बा नहीं आएगा कि मैं बना पाऊंगा इसको कि नहीं बना पाऊंगा। और हलीम साहब में खासियत क्या थी कि लेक्चर शुरू हुआ और हम लोगों ने लिखा डॉक्टर हलीम का लेक्चर डेट अपने, और जैसे नजरें ऊपर करी तो मानो पड़ा बोर्ड के ऊपर बेस ऑफ स्कल बन गया, सो फ्लुएंट ही वॉज, सो फ्लुएंट। बट जो हलीम साहब बनाते थे वो पेरी फेरी से बनाते थे, चारों तरफ से बनाते थे, पहले आउटलाइन बनाते थे, लेकिन दास साहब वॉज अ डिफरेंट टीचर, और उनमें क्या खूबसूरत थी, वो नेचुरल चीज़ थी। लेकिन नेचर जब भी कोई चीज़ बनाती है तो अंदर से बनाती है, पहले अंदर शुरू होता है, एक सेल, दो सेल, चार सेल, आठ सेल, मिलियंस ऑफ द सेल्स बनते हैं। और जब हम बनाते हैं कोई चीज़ को, तो हमने कोई भी मकान बनाया तो पहले उसकी पेरीफेरी बनती है, बाउंड्री। तो दास साहब में खूबी क्या थी, वो अंदर से बाहर की तरफ बनाते थे। उनका एक किस्सा है, एक लेक्चर था, किसी सीनियर ने बताया, मैंने तो नहीं देखा, उन्होंने कहा था दास साहब आए, टॉपिक था एक्सटर्नल कैरेटिड आर्टरी, उन्होंने एक्सटर्नल कैरेटिड आर्टरी बनाई, उसकी आठों ब्रांचेस बनाई, उन आठों ब्रांचेस की सब ब्रांचेस बनाई। सोचिए, लिंगुअल आर्टरी की 8 ब्रांचेस होती हैं, 4 नेक में, 4 फेस में। तो कहने का मतलब यह है कि आठों ब्रांचेस, हर आर्टरी की सब ब्रांचेस बनाई, और उसके बाद उन्होंने इतनी खूबसूरती से पेरी फेरी में आउटलाइन ऑफ द हेड एंगल बना दिया, और बिल्कुल प्रोपोर्शनेट था वो। दैट वाज द ब्यूटी ऑफ द टीचर्स, उन लोगों से हमने सीखा है। तो आपको क्या करना है एनाटॉमी में पर्टिकुलरली, अगर आप ग्रॉस कॉपी ठीक से नहीं बनाते हैं तो एनाटॉमी सीख नहीं सकते, और एनाटॉमी नहीं सीखी तो मैं मानता हूँ, और डॉक्टर रमाकांत एक्सेप्ट करेंगे इसको, कि सर्जरी नहीं आ सकती, सर्जरी नहीं आएगी कभी। तो इन सब चीज़ों को पढ़ना है, और एडमिनिस्ट्रेशन में भी आप आएंगे बाद में, एडमिनिस्ट्रेशन में आपको बताऊं एक किस्सा है, मैं यहाँ पर आपको न्यू सीवी का वार्डन था, तो मैं कहीं जा रहा था, बस अपने घर से निकला और यहीं पर पहुँचा
बुद्धा पार्क तक फोन आ गया कि लड़कों में लड़ाई हो गई आपस में, साहब मारपीट हो गई, खून निकल आया, मारपीट हो रही है। मैं तुरंत वापस गया, जब वापस गया वहाँ पर तो लड़कों से पूछा क्या बात, तो दोनों को बता नहीं रहे थे, किसी ने छुड़ाया उनको, बैठाया, चाय पिलाई, उसके बाद पूछा क्या बात हुई, तो अंत में क्या निकला सोचिए जरा सा, वही रोमांस वाली बात है थोड़ी सी, लेकिन वो जो हुआ गड़बड़ तो हुआ लेकिन बात क्या हुई। उन्होंने कहा साहब क्या था, फिजियोलॉजी का लेक्चर थिएटर था, लेक्चर था, उसमें मैंने एक सीट रखी हुई थी अलग से, उस सीट पे ये शख्स आके बैठ गए, तो हमने बैठ गए तो क्या हुआ, बोले साहब नहीं मैंने उस सीट को किसी के लिए रिजर्व रखा था, इसलिए लड़ाई हुई। तो लड़ाई छुड़ाई गई, लेकिन खास बात यह थी मैंने वो पूरा किस्सा वहीं पे ख़त्म किया और कोई कंप्लेंट नहीं की, दोनों लड़कों को आपस में मिलवाया, गले मिलवाया और बात ख़त्म हो गई। ये हमारे टीचर्स ने हम लोगों को सिखाया है और यही परंपरा कायम रखनी चाहिए कि सबसे मिल के रहना है, होती है बातचीत, थोड़ा अपना अनबन होती है लेकिन चलता है, कभी शिकायत नहीं करनी है, अपने आप को लेके आगे चलना है। अब कुछ बात मैं मंसूर साहब से जो सीखी है, कुछ ज़िंदगी की बात एक आध चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगा कि ज़िंदगी क्या है साहब। आपने बहुत गाने सुने होंगे कि ज़िंदगी का सफ़र ये है, कैसा सफ़र, इस तरह के बहुत से गाने आए, लेकिन सवाल उनका साहब ज़िंदगी का मतलब क्या है, तो किसी ने जवाब दिया उसका, एक छोटी सी कविता है, तिल तिल पल पल खुद को देना ये जीवन का अर्थ है, तिल तिल पल पल खुद को देना ये जीवन का अर्थ है, जितना अधिक दे रहा है जो उतना अधिक समर्थ है, जो जितना ज़्यादा देता है उतना ज़्यादा जीता है वो, वर्षा मेघ ना बरसे तो फिर भरा हुआ भी रीता है, रीता मैंने खाली, नदी सिवा बहने के क्या है, जीवन दिए बिना है सूना, और धारा से हरियाली होंगे तो धारा का बहना दूना, हम सब जीवन जिए उड़ेलें अपने प्राणों की रस गागर, और नहीं चुकेंगे नहीं भरी है इस गागर में कितनी सागर। तो कहने का मतलब कि आपको कुछ ना कुछ देना है, और वो ये रोमांस वाली बात, उन्होंने कहा साहब ये लव का मतलब क्या है, लव का मतलब सिर्फ देना, तो किसी ने अंग्रेजी में बड़ी अच्छी बात कही है कि लव एवर गिव्स फॉर गिव्स आउट लिव्स, लव एवर हमेशा देता है, एवर गिव्स आउट लिव्स फॉर गिव्स, एवर स्टैंड्स विद ओपन हैंड्स व्हाइल इट लिव्स इट गिव्स, बिकॉज दिस इज लव्स प्रेरोगेटिव टू गिव एंड गिव एंड गिव, देना है आपको, देना है। तो आप जो ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं इसको बांटिएगा, और बांटने में देखिए कितना मजा आएगा, लेकिन साथ में इसका मतलब नहीं कि तिल तिल पर सब कुछ दे दिया बांट दिया, यू विल हैव टू बी प्रोफेशनल। प्रोफेशनल में क्या है, हरमन शाह बच्चन साहब ने बड़ी अच्छी बात कही, बोले यहाँ सब कुछ बिकता है दोस्तों जरा रहना संभल के, यहाँ सब कुछ बिकता है दोस्तों जरा रहना संभल के, बेचने वाले हवा भी बेच देते हैं गुब्बारों में डाल के, सच बिकता है झूठ बिकता है बिकती है हर कहानी, तीन लोगों में फैला है फिर भी बोतल में बिकता है पानी। और बोले कभी फूलों की तरह मत जीना, जिस दिन खिलोगे टूट कर बिखर जाओगे, जीना है तो पत्थर की तरह जियो, जिस दिन तराशे गए उस दिन खुदा बन जाओगे। तो ये है प्रोफेशनलिज्म कि आपको आपको पत्थर की तरह रहना भी है फूल की तरह भी है, लेकिन फूल से बात बनती नहीं सिर्फ, यू विल हैव टू बी फॉर्म एट सर्टन पॉइंट्स। सो विद दीज फ्यू वर्ड्स आई जस्ट वॉन्ट टू एडवाइज कि आप अच्छी तरह पढ़ें, अच्छे शख्स बने और KGMC को आगे लेके चलें, और यही लाइफ है, यही देना है, यही लव है, यही रोमांस है KGMC का, ये बरकरार है, ये मेरी दुआ है। विद दिस फ्यू वर्ड्स बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। भाई मैं अब इजाज़त चाहता हूँ आपसे, और आपकी इस बेहतरीन प्रेजेंटेशन पर ये शेर पढ़ता हूँ, सुनता हूँ बड़े गौर से अफसाने हस्ती, I listen with rapt attention to the story of life. सुनता हूँ बड़े गौर से अफसाने हस्ती, कुछ असल है कुछ ख्वाब है कुछ तर्ज अदा है। और सर इसी में मैं एक छोटे से जवाब दे दूँ आपको, जब लाइफ में आप चलेंगे तो कुछ ना कुछ अप एंड डाउन होता है, डॉक्टर साहब ने बात की थोड़ा अप एंड डाउन होता है,
लेकिन अपने को संभालना है। संभालने की कला क्या है, कैसे करेंगे? तो किसी ने बहुत बढ़िया बात कही है, बोले जब जब दर्द का बादल छाया, जब गम का साया लहराया, जब आंसू पलकों तक आया, जब ये तन्हा दिल घबराया, हमने दिल को ये समझाया, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। तो इसमें आगे है कि जब जब दर्द का बादल छाया, जब गम का साया लहराया, जब आंसू पलकों तक आया, जब ये तन्हा दिल घबराया, हमने दिल को ये समझाया, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। ये जो गहरे सन्नाटे हैं वक्त ने सबको ही बांटे हैं, थोड़ा गम है सबका किस्सा, थोड़ी धूप है सबका हिस्सा, आंख तेरी बेकार ही नम है, हर पल एक नया मौसम है, क्यों तू ऐसे पल खोता है, दुनिया में यूं ही होता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है। थैंक यू सर। यादत है अब चलने की। चलते हुए यादों के वादिये में एक अलग ही खुमारी चढ़ी है, न जाने कब से हमारी नाव इन यादों के लहरों के बीच साहिल पर खड़ी है। तो साहिल आ चुका है, किनारा आ चुका है। सो वी वुड लाइक टू एक्सप्रेस आवर लव एंड ग्रेटिट्यूड टू आवर गेस्ट बाय प्रेजेंटिंग अ मोमेंटो। देयरफॉर आई रिक्वेस्ट प्रो वीसी सर डॉक्टर विनीत शर्मा सर एंड डीन एकेडमिक्स प्रोफेसर उमा सिंह मैम टू कम अपऑन स्टेज एंड प्रेजेंट अ मोमेंटो टू द गेस्ट्स। माइक इसलिए नहीं लिया है कि कुछ कहना चाह रहे हैं, सिर्फ अपनी फीलिंग्स ये एक्सप्रेस करनी है कि आई थिंक हम सब लोग आज ब्लेस्ड हैं दैट वी वर विटनेस टू दिस सेशन। हार्ट फेल्ट ग्रेटिट्यूड टू ऑल ऑफ यू। Join your hands together in the respect of Dr. Mansoor Hasan sir. तालियां रुकनी नहीं चाहिए हमारे गेस्ट। We express our gratitude to Dr. Manju Shukla ma'am. Have a huge round of applause for Dr. Ramakant sir. Join your hands together for Dr. A.K. Srivastava sir. And another huge round of applause for his song. तालियों से धन्यवाद ज्ञापन करिए के वाधवानी मैम का। एक जोरदार करदल ध्वनि से धन्यवाद ज्ञापन करिए डॉक्टर पी के शर्मा सर का। थैंक यू सो मच मैम। अभी छोटा सा प्रोग्राम बचा है डॉक्टर मंसूर हसन सर का, जैसा कि आज बर्थडे है तो हम लोग उसे ऑन स्टेज सेलिब्रेट करेंगे। और इसके लिए मैं चाहूँगा कि सारे फैकल्टी मेंबर्स, डीन स्टूडेंट वेलफेयर सर और पावा सर, डॉक्टर विनोद जैन सर, डॉक्टर दीक्षित सर, आप सभी लोग स्टेज पे आ जाओ और हम लोग डॉक्टर मंसूर हसन सर का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं एक छोटी सी केक कटिंग सेरेमनी के साथ। द बर्थडे ऑफ प्रोफेसर मंसूर हसन, आई विल सिंग फॉर हिम, हैप्पी बर्थडे टू यू। बार बार दिन ये
साहब हैप्पी बर्थडे टू यू, बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल ये मेरी है आरज़ू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। Thank you so much, ma'am and sir, for taking out time for us and sharing your lovely memories with us. We are thanking you on the behalf of KGMU. Thank you. Hello. Sirs from Brickit and Punjab National Bank for a small talk. So please welcome them. Respected doctors and senior doctors, honorable HOD and ex-HOD and dear students of this eminent and prestigious institute, good evening. First of all, we would like to thank you. Hello. Good evening, dear students and honorable HOD, ex-HOD, hello, and respected doctors. Myself, Bhanu Pratap, Chief Manager, Punjab National Bank, और मेरे साथी हैं Viren Kashyap, Manager, Punjab National Bank से. सर, हम यहाँ पर उपस्थित हुए हैं ये बताने के लिए कि हमारे बैंक ने डॉक्टर्स फ्रेटर्निटी के लिए वेरियस स्कीम लॉन्च की है, जिसमें कि और बैंक इज़ प्रोवाइडिंग लोन अप टू 2 crores टू द डॉक्टर्स, ऐसे डॉक्टर जो अपने हॉस्पिटल्स, प्राइवेट क्लिनिक्स या डिस्पेंसरी सेटअप करना चाहते हैं, और हमारा बैंक जो लोन प्रोवाइड कर रहा है विदाउट ऑब्टेनिंग एनी कोलेट्रल और सिक्योरिटी, और जो लोन जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है लोन पे वो 6.80 वी आर ऑफरिंग, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट जो हाउसिंग लोन है जो हम डॉक्टर्स को ऑफर कर रहे हैं 6.60% पे, और जो कार लोन है वो 7.15% पे वी आर ऑफरिंग टू द डॉक्टर्स, एंड और इसके साथ ही वी आर नॉट चार्जिंग एनी डॉक्यूमेंटेशन एंड प्रोसेसिंग फी फ्रॉम द डॉक्टर्स, एंड वी आर ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूटिंग और विजिटिंग कार्ड्स एंड पैम्पलेट्स. सो मेरी रिक्वेस्ट है सर, ऐसे डॉक्टर से जो प्लान कर रहे हैं किसी भी तरीके का क्रेडिट फैसिलिटी जो लेना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस एनी टाइम्स. वी विल बी ऑनर्ड to serve you to extend any kind of credit facilities to the entire doctors fraternity. Thank you. Thank you. My name is Akash and I am from Brickit Realty and Leisure Private Limited, and we are a PropTech platform offering fractional ownership on holiday homes and vacation homes. Rest main aapka bahut zyada samay nahi lunga, sirf ek request hai. My teammates are here. All the doctors are requested to share some of their details to them. Tomorrow evening we will be having a lucky draw with 25 coupons of 2 nights, 3 days at Goa on a property by Tata Housing. So I request you to just share your information, and we are available on stall number 6, so you can have a brief over there also. Thank you so much and have a great evening tonight. Thank you. Good evening. Respected faculty members, we are highly awaited
बीसी सर, प्रोवेसी सर, डीएसडब्ल्यू सर, डॉक्टर आर एस कुशवाहा सर, विनोद जैन सर, डॉक्टर दीक्षित सर, डॉक्टर एच एस पावाचार्य, यू कैन वेलकम यू ऑल रेस्पेक्टेड सीनियर फैकल्टी मेंबर्स, आर एस वेलकम यू ऑल. एंड नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर हाईली अवेटेड फैकल्टी इवेंट साइलो शो. I welcome all the students, all the residents, and all the family members of the faculties on this stage. And my co-host is Dr. Bhavya. Good evening. I can't hear you. I have been on this stage before as a student, and I have won many music shields. And it is actually an honor to be here now as a judge and as a compere. And for all of us, KGMC, this word is not just an institution, it is an emotion. It is a solidarity which is indescribable, which we can experience only when we share the sublime experience of saving lives together. Today, we welcome you, the esteemed, indefatigable, dedicated faculty, to shed their white coats for some time, let down their hair and showcase their and their family's talent and celebrate our camaraderie. To start the event with the blessings of you all, I call upon my students of 18 batch, Tanisha and Alina, to start the events. Please welcome. Good evening, everyone. I'm Alina Khan. And I'm Tanisha Agarwal, and we welcome you all for a much-awaited faculty event, Sinosaur. So you all must have seen our faculty members in various roles. Great doctors, best teachers, amazing mentors, and vigilant guardians. But today, we are here to show you a side which will leave you amazed and full of admiration. Because the people who are always busy saving others' life are going to make your evening beautiful. This time, not with their stethoscopes, but with their dazzling cultural performances on stage. You know, we all appreciate the hard work and sacrifices of doctors, but it's their families' efforts too that play an important role in making them what they are today. On this note, let us call on stage our little dancing diva, Aradhya Singh, daughter of Dr. Narendra S. Kushwaha, sir, Professor, Orthopedic Department. Jai Shiv Shankar, Jai Ganga, Karunakari Jai Shiv Shankar, Jai Ganga, Karunakari Jai Kailashi, Jai Avinashi, Shukh Rashi, Shukh Sarvashi. Jai Kailashi, Jai Avinashi, Shukh Rashi, Shukh Sarvashi. Thank you.
Aradhya. Alina, do you know music is a literature of heart? Yes, Tanisha. So why not call someone who knows the language of music? So presenting before you, Akash, 14-year-old son of Dr. Ajay Patwa, Professor, Medicine Department. Negativity within us.
So we have another dance performance by Anushka Gupta, 12-year-old, daughter of Dr. Sarika Gupta ma'am, Professor Pediatrics Department. Wine that fills the cup of silence. So to fill this show with spark and joy, now we are welcoming Dr. Shadab Ahmed Sir, Department of OMF and an ex-Center Dean. I am going to present a song from film Shor, Ek Pyar Ka Nagma Hai. I hope you will enjoy it.
एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा la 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 kuch paakar khona hai kuch khokar paana hai jeevan ka matlab to aana re jaana पल के जीवन से एक उम्र चुरानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। ला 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 तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ। तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। ला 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 तूफान को आना है, आकर चले जा बादल है एक पल का, छा कर ढल जाना है। परछाई न रह जाती निशानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं,
तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर चारा। थैंक यू सर, थैंक यू। Now, taking you all on a musical journey, we welcome Orion, 8-year-old, son of Dr. Shively, Associate Professor, Forensic Medicine Department. What a star-like performance. You totally proved your name. What a star-like performance. Okay. Once more. Okay, now without any delay, let's call our next performer, Gauravi Singh, 5-year-old, daughter of Dr. Pankaj Singh, sir, Professor, Surgery Department. Bangana ne, thappad bajega, bangana ne, bangana ne, bangana ne.
पार्टी शुरू हो गई है। मैं ना कहना कुछ भी पहले ही दे दू वार्निंग, पार्टी चलेगी टिल सिक्स इन द मॉर्निंग। जी भर के ना चले वे भी नाच नाच के तोड़ दे सैंडल, आंटी पुलिस बुला लेगी तो यार तेरा कर लेगा हैंडल। हेलो हेलो तू फ्लोर पे नप है आई, येलो येलो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई। हेलो हेलो तू मुझे ढूंढ लगाई, येलो येलो चंचल हो तो रोने भाई। अभी बाकी है मेरे दोस्त। काली कड्डी काले शीशे काला है नक पाया काला, चंडीगढ़ तेरे करके आया नहीं तेरे दासी अंबाला। मुंडा में पंजाबी कुड़िया कहंदी ला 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 ला, कुर्ता पजामा काला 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 काला, कुर्ता पजामा काला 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 काला, कुर्ता पजामा काला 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 काला। कोई बात नहीं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। तुझको लगाऊंगी मैं खींच के underestimate the power of a common man. Dil dena dil lena, dil dena dil lena, aisa hota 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 aisa hota। दम ढोल बाजे नॉन स्टॉप हल्ला मचेगा, ओए नाचो सारे पीपनी पे आजा नया स्टेप सीखे, नॉन स्टॉप हल्ला मचेगा, ओए नाचो सारे। अपनी फेमस है रात वाली यारिया जाने सारा जहां। जिंदगी में तीन चीज कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करना, आई मी in myself. Wow, what an
perform as Gauravi. Okay, let's continue. दिल में जिसके नृत्य भरा था, गुंगरू भी गुलाम हो गए उसके, फिर क्या पिसाद कदमों की जो थिरकने से रोक पाते. So keeping this in mind, let's call our dancing champs on stage. Kashika Gupta, 9-year-old, daughter of Dr. Preeti Agarwal. Shubhra Singh, 9-year-old, daughter of Dr. Rajiv Kumar. Ripanshi Srivastav, 9-year-old, daughter of Dr. Anand Srivastav. उसने मुझे छुआ भी नहीं, ऐसा वैसा कुछ हुआ भी नहीं. नजर थी पहनी हुई बेचैनी, आंखों आंखों में शैतानी हो गई. सैया ने देखा ऐसे मैं पानी पानी हो गई. तू तो साड़ी केर निकलदा, टाइम से पैर निकलदा. तू तो साड़ी केर निकलदा, टाइम से पैर निकलदा. मैं ही तेरे पीछे पीछे आनी आ, मैं ही तेरे फोन मिलानी आ. मैं ही तेरे पीछे पीछे आनी आ, मैं ही तेरे फोन मिलानी आ. साड़ी तो तू मेरे निकलदा, तू तो साड़ी केर निकलदा. It's been long, teri veen sune vardesi. It's been long, teri veen sune vardesi. Agin gin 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 gin. Tell you, dancing with feet is one thing, but dancing with heart is another. So to dance her heart out, we have our next performer, Advita Ami, 12-year-old, daughter of Dr. Amiya Garwal, OMFS department. Raghu kul reet sada chali aayi, pran ja. Yeah, but it all becomes the
wonderful performance, Advaita. To make this atmosphere more musical, please welcome Sarthak Raj, 12-year-old, son of Mrs. Reena Raj, Faculty of Nursing.